केसर हमारी बॉडी को डिटॉक्स करता है, डिप्रेशन को कम करता है, इसीलिए सुहाग रात को केसर वाला दूध पिलाया जाता है। दोस्तों, आज हम एक ऐसी रेसिपी के बारे में बात करेंगे जो आपके शरीर में पुराने से पुरानी खांसी, पुराने से पुराना बलगम, वो सबको बाहर निकाल फेंकेगा। आप उसके लिए क्या कर सकते हैं? देखिए, मार्केट में जो अपने बहुत ही आसान से मिलने वाले हैं, जैसे पिंड खजूर मिलते हैं सर्दी के दिनों में, बहुत ही अच्छे। ये आप 5-6 ले लें और इसको आप दूध में इस प्रकार से भिगो के आधे घंटे पर, जब भी रेसिपी बनाएं तब आधे घंटे से पहले इसको रख दें। ऐसा करने के बाद अगर आप जैसे आप गर्मी में बनाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, छुहारे मिलते हैं, छुहारे का भी इसका उपयोग कर सकते हैं और उसको इस प्रकार से दूध में मिक्स करके आप इसको रख दें। उसके बाद आपको क्या करना है, दूध एक तपेली के अंदर लेना है और इसको इस प्रकार से गर्म कर देना है। इसको अच्छे से गर्म करना है। इसके अंदर जो हमने पहले छुहारे डाले थे उनको, छुहारे या पिंड खजूर जो है, उनको हम इसके अंदर डाल देते हैं। ठीक है दोस्तों। दूसरा, देखो मैंने दूध पहले ही गर्म करके रखा हुआ है और इसमें बहुत एक चीज होती है, इस दूध को भी आपको फेंकना नहीं है और ये आप इस दूध को भी काम देते हैं, बाद में बताएंगे आपको। मैंने दूध को पहले गर्म करके रखा है। देखिए, मैंने गर्म कर लिया पहले से और तपेले में थोड़ा सा है। अब आपको कोई भी डायबिटीज का पेशेंट है तो आप इससे जो मलाई है, ये मलाई जैसे, इस मलाई को आप अलग कर लीजिए ताकि डायबिटीज पेशेंट को इससे कोई समस्या नहीं होगी। और फिर ये दूध आप गर्म करने के लिए रख दीजिए। मलाई मैंने एक तरफ रखी है ताकि डायबिटीज का कोई भी पेशेंट है तो उनके कोई समस्या नहीं आए। और उसके बाद आपको क्या करना, जिस दूध में आपने छुहारे या पिंड खजूर डाले हैं उसको भी इसके अंदर डाल देंगे इस प्रकार से, और उसको फेंकना नहीं है। बहुत अच्छा दूध रहता है वो भी, उसका रस जो होता है वो बाहर इसी दूध में रहता है, छुहारे का है, पिंड खजूर का। उसके बाद इसको अच्छे से गर्म करेंगे, थोड़ा सा गर्म करेंगे, ये उबाल पर रहता है। तब आपको इसके अंदर 2 ग्रेडियंट और डालने हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, पहला ग्रेडियंट लीजिए कि आप बादाम है, बहुत ही अच्छी बादाम है, मुरमुरा बादाम। इसको आप चाहे तो मिक्सी में भी पीस कर पाउडर बना सकते हैं, नहीं तो आप इसको कूट कर इस प्रकार से इसको छोटे छोटे टुकड़े में बदल देंगे और फिर इसको अंदर दूध के अंदर इसको डालना है। मैंने बादाम को कूट लिया है इस प्रकार से। अब आप इसको चाहे तो इसे और बारीक पाउडर भी बना सकते हैं मिक्सी में पीस कर, लेकिन मैं इसी तरह से बनाता हूँ। इसको आप उबलते हुए दूध में जिसमें छुहारे पड़े हैं उसमें आप डाल दीजिए और एक चम्मच से इसको हिलाते रहिए ताकि ये पेंदे में चिपके नहीं। इसको अच्छी तरह से गर्म करते रहिए ये। और इसके बाद इसमें एक ग्रेडियंट और डाला जाता है जो बहुत ही खास है और लगभग सभी घरों में मिल जाता है, और घर पर नहीं है तो आप मार्केट से ला सकते हैं। ये आपके स्वास्थ्य का बड़ा ही ख्याल रखता है। इससे आपकी सारी की सारी बलगम है, खांसी है, पुरानी से पुरानी कुकर खांसी है, सारी की सारी से गायब हो जाती है। तो इसमें ये आपका केसर है, ये देखिए आपका केसर है ये। इसको आप इस प्रकार से इसमें डालेंगे और केसर बहुत ही कम लेना है। केसर के 2-4 दाने ही लेने हैं, ऐसा नहीं पूरी डिब्बी खाली कर लो। अगर आप पूरी डिब्बी खाली कर देंगे तो ये केसर को दूध को आप पी नहीं पाएंगे, इसलिए कुछ गिनती के दाने ही आप डालें इस प्रकार से, ठीक है ना। और ये वापस आप डिब्बी को पैक कर लें। इसके बाद आपको क्या करना है, जो दूध आप गर्म कर रहे हैं उसमें से या तो पहले से कूट लीजिए इस प्रकार से, छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट हो जाएगा। और इसके बाद ये क्या बहुत कम मात्रा में होता है, इसलिए आप जिस दूध को गर्म कर रहे हैं उसमें से आप 1-2 चम्मच दूध इसमें लेकर इसके अंदर डालेंगे इस प्रकार से।
और इसको इस प्रकार से मिक्स करेंगे तो देखिए दूध का रंग एकदम से बदल गया है आपका। देखिए कितना अच्छा दूध का रंग केसरिया रंग में, केसर की वजह से ये रंग हो रहा है। और अब आप इसको इसके अंदर डाल देंगे, जिस दूध में आपके छुआरे और बादाम आपने डाली है। ये देखिए इस प्रकार से मैंने इसमें डाल दिया है। और अगर थोड़ा बहुत इसमें रह जाता है तो हल्का सा दूध, साफ दूध भी ले सकते हैं, और या हल्का सा पानी की मात्रा इसमें डालकर इसको पूर्ण रूप से काम में लेना है आपको। ऐसा नहीं आप इसमें रह गया इसको छोड़ देंगे, बहुत ही महंगा होता है ये। और उसके बाद इसको आप लगातार इस प्रकार से हिलाते रहिए, हिलाते रहिए, हिलाते रहिए। देखिए आप देखेंगे जैसे आपने केसर डाला है सारे दूध का कलर चेंज हो गया है और ये आपकी रेसिपी लगभग बनने को है। अब आपको गर्म कब कितना करना है, जितना जैसे आपने 1 गिलास दूध लिया है तो आपका इसका 1/3 1 तिहाई दूध रह जाए। 1 तिहाई दूध रहने के बाद जो आपकी रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। मैं इसको थोड़ा गर्म होने दूंगा। अभी इसमें दूध ज़्यादा है, थोड़ा कम हो जाएगा, उसके बाद मैं इसको बाहर निकाल दूंगा। वैसे आप चाहे तो इसके अंदर शक्कर या खांड या गुड़ भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला, केवल पिंड खजूर और छुआरे की मिठास से ही मैं इसको बना रहा हूँ। आप चाहे तो स्वाद के अनुसार आप इसमें शक्कर डालें या देसी शक्कर डालें या गुड़ डालें। गुड़ उत्तम रहता है सबसे ज़्यादा, क्यों, उससे डायबिटीज़ के पेशेंट है तो होते हैं वो भी उसको काम में ले सकते हैं। लेकिन अगर आप गुड़ डालते हैं इसके अंदर तो नीचे उतारने के बाद ही डालें, नहीं तो ये रेसिपी दूध है फट जाता है और स्वादिष्ट नहीं लगता है फटने के बाद। अब आपके सामने ये बनकर तैयार होगी रेसिपी। इस प्रकार से ये रेसिपी तैयार होगी। अपनी एक कटोरे में ले लेता हूँ ये इस प्रकार से। और छुआरे आपके बचे हैं इस प्रकार से अलग से, इनको आप अलग कटोरी में ले लें और इनको भी आप खाते जाएं और साथ साथ में इस रेसिपी की एक एक घूंट आप पीते जाएं। देखिए आप, ये बहुत ही अच्छी पिसी हुई रेसिपी है। इससे देख के मेरे तो मुंह में पानी आ गया। मैं रोज़ सर्दी के दिनों में, हफ्ते में संडे के दिन ही मुझे समय मिलता है, तो संडे के दिन मैं अपनी पूरी फैमिली के बनाता हूँ। आप भी अपनी फैमिली के लिए बनाएंगे, बहुत ही अच्छी रहती है। आप इससे और भी कई सारी बीमारियाँ दूर होती है। ठीक है दोस्तों, इसमें जो पिंड खजूर होते हैं उसमें आयरन की मात्रा बहुत होती है, जिससे हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की भरपूर सप्लाई हो जाती है इससे। और इसके अंदर जो केसर होता है, केसर अपने बॉडी को डिटॉक्स करता है और हमारे टेंशन या डिप्रेशन को कम करता है। इस कारण से आदमी को बहुत अच्छी नींद आती है इसका सेवन करने से। और उसके अलावा देखिए ये आज पहले से सदी से रिवाज आया है, केसर वाला दूध सुहागरात के दिन विशेष तौर से दिया जाता है ताकि उसका डिप्रेशन सारा गायब हो और अपनी सुहागरात खुशी से मना सके। और इसके और भी अनेक कई प्रकार के फ़ायदे हैं जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।